व्योम को पहले क्या हो रहा था? पहले उसको बहुत ज़्यादा सर्दी थी, पानी बहना नाक से, और काफ़ी जब हम बड़ौदा शिफ्ट हुए थे तो उसको बहुत एलर्जी थी, हाइपर एलर्जी में था। फिर अब उसको बहुत बेनिफिट है, मतलब दवाइयों से काफ़ी इम्प्रूवमेंट है। एक जो उनको तकलीफ हो रही थी कितने समय से थी? वो उसको हम बड़ौदा शिफ्ट हुए तो हाँ। 6-7 महीने उसको बहुत तकलीफ हुई। एलोपैथिक हमने दिखाया था, हाँ। पर उससे से कोई फ़ायदा मिला भी नहीं, और वो बच्चा 4 साल का था तब, तो लेता भी नहीं था वो दवाइयाँ वो वाली। ओके। तो उसके बाद उसको हमने आपको दिखाया, हाँ। आपने जो टिंचर दिया, जो इम्यूनिटी पाउडर दिया, वो तो अभी तक ले रहा है। ओके। टच उसको तब से बुखार भी मतलब नहीं आया। इनफैक्ट बुखार जो आता है हाँ। उसमें भी हम लोग उसको इम्यूनिटी पाउडर दे देते हैं। ओके। तो उसको एंटीबायोटिक वगैरह हमको देनी नहीं पड़ती है, ओके। उससे उसको बहुत रिलीफ है। इम्यूनिटी भी उसकी बहुत अच्छी रहने लग गई उसके बाद से। तो और बाकी एक इम्यूनिटी और एक टिंचर पाउडर तो रहता ही, और बाकी आप जो मेडिसिन देते हैं, टिंचर पाउडर तो हमारा पूरा परिवार लेता है। ओके। सबको एसिडिटी, जैसे यहाँ पर वेदर के चक्कर में हमको एसिडिटी भी बहुत रहती है, सर्दी खांसी गला खराब, उससे हम सबको रिलीफ मिलता है। ओके। और काफ़ी चल भी रहा है वो लंबे समय से। ओके। अच्छा है, मतलब हाँ। काफ़ी बेनिफिशियल रहा। ओके, थैंक यू।